ये चीप लोकल वेदना हमारा क्या है? मैं समझा अब काफी तेरे बोली है ये रात भर जलाए रखने के लिए। समझ गए महाराज, वो विवेक बहुत अच्छा बच्चा है, होनहार, पढ़ाई लिखाई में, सो रात को नींद ना आए। इसका पढ़ाई से कोई लेना देना नहीं, ये तो सिर्फ रात भर जलाए रखने के लिए। महाराज जल्दी बोले तो पढ़े हुए कैसे? देर तक आनंद उठाए रखने के लिए करते हैं, एकदम देर तक आनंद उठाए। अगर आप एक गोली ले लोगे ना तो बस समझा। किसकी बात कर रहे हैं? विवेक की बात कर रहे हैं। उसका दोस्त जाइए उसको मेरे पास ले आया। विवेक ने 3 गोलियां इस्तेमाल की और रात भर लगा रहा। कहीं बेट मैं तुम्हें महाराज अच्छा ऐसा नहीं कर सकता महाराज। अरे उसने तो तब तक करता रहा जब तक कि चक्कर खा के गिर नहीं गया। तुम्हें कहा है इस उम्र में हर बच्चा यही करता है। कोई नई बात नहीं, हम क्यों नहीं बन सकते? कोई बीमार थोड़ी है, नहीं बन सकते। आप चाहें तो घर भी जा सकते अगर वो जाना चाहे। क्यों नहीं जाना चाहेगा? दूंगा क्योंकि ये मैस्टरबेशन का केस है, समझे? अब तो आपके बेटे को ये भी मालूम पड़ चुका है कि आपको भी पता हो चुकी है। समझिए उसको कैसा लगेगा? समझे? बच्चे गिल्ट में मर जाते हैं, उनको लगता है कि उन्होंने दुनिया का सबसे बड़ा अपराध किया है, पाप किया है, वो कहीं भी मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। प्लीज हैंडल विद केयर। बहुत ही सेंसिटिव आप भेज दीजिए।